हेलो दोस्तों, सोचो जरा, ये मछली नहीं चलता फिरता रेनबो है। ये डॉल्फिन नहीं रंग बदलने वाली मछली है। डॉल्फिन फिश पल पल में नीला, हरा और सुनहरा रंग बदल लेती है। गुस्सा आए, शिकार करे या खुशी हो, इसका रंग तुरंत बदल जाता है। ये समंदर की सबसे तेज मछलियों में से एक है। पलक झपकते गायब, मरने के बाद भी कुछ देर तक इसके रंग चमकते रहते हैं। समंदर की सबसे फ्लैशी फाइटर माही। हेलो दोस्तों, अगर आपको मेरा वीडियो जरा सा भी पसंद आया तो मेरा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ऐसा और वीडियो देखने के लिए।